तो बहुत दिनों के बाद वीडियो अपलोड हो रही है और ये हमारी आ गई है। इसने कई बच्चे दिए हैं और इसको भूख लग रही है तो यहाँ पे प्यार जताने आ रही है कि इसको दूध मिल जाएगा। तो इस दूध अभी इसके लिए आने वाला है, तब तक इसका प्यार देख लीजिए। ये देखिए बदमाशी इसकी बस। और फिर से बारिश होने वाली है, अभी भगोगी तुम। चलो ये देखो, ये है इनका प्यार जताने का तरीका। देखो ये बदमाशी इसकी। मम्मी मैं गिर जाऊंगी।